दिस इज न्यू गेम ब्रो। तो यहाँ पे मैंने मतलब एक नया गेम लेके आया, वर्ल्ड वॉर। 1 किल ब्रो, नाइस। रिलोड ऐसे होता है। ये क्या कर रहे हो भाई? इसमें शॉर्ट गन बाप है, क्लोज कॉन्टैक्ट। पीछे से इजी पीजी ब्रो, लेमन क्विजी। शिट, क्लोज क्लोज बहुत था, बहुत क्लोज था, बहुत क्लोज था भाई। ओह शिट। मार दिया बे इन्होंने। गन चेंज कर दो। आजा। फायर अपने आप होता है ब्रो इसमें। बहुत अच्छा गेम है। वर्ल्ड वॉर 2, वर्ल्ड वॉर 2। गेस थोड़ा क्लोज आता हूँ मैं, थोड़ा सा क्लोज आने के लिए ट्राई करता हूँ। ओ भाई, ये क्या किया मैंने? भागो इधर से, भागो भागो, माँ कसम। बहुत ही हार्ड है। पे लैंडमाइन लगाया मैंने। रुको, उधर ही वो लोग सब। अरे ये देख, ये भाई साहब यहाँ पे कहाँ छुपे हो? लेवल 1 का हेलमेट तोड़ दिया भाई का। ये कहाँ से दी भाई? व्हाट द फक। बैटलफील्ड वापस। इनको अभी मज़ा भी सिखाना पड़ेगा। बहुत ही क्लोज भाई। मरेगा, ये मरेगा। आएगा तू? ओए शिट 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 शिट। क्लोज है, बहुत क्लोज है ये लोग। निकलना पड़ेगा ऐसे। बहुत ही क्लोज थे वो लोग और जीत गए हम लोग। मार लेगा इस, मार लेगा दोस्तों। टू विन एंड बेस्ट प्लेयर इज आई एम। मार लेगा, थॉन मार लेगा। यस, वी आर द गो। 1 हेडशॉट दिया है मैंने, बहुत ही प्यारा हेडशॉट था वो। 41 किल्स, ओ माय गॉड। लीव इज सैयन। प्ले स्टोर में अवेलेबल है, जल्दी से जाके डाउनलोड कीजिए भाई लोग। फ्रेश गेम लिया वो अभी अभी। ओ सॉरी।
डाउनलोड कीजिए, अवेलेबल है। गुड बाय।